आसन दर्शक बंधु एवं द्वितीय क्रम को जीवा द्वितीय आसन को जीवा धनुरासन विशेष भाव में जोड़ा आम लंग्स अच्छी फुस्फुस अच्छी तापर ये प्रभाव पकाए अंटा भी कम दब ता सहित लंग्स विशेष जोटा कि इन्फेक्शन करे आमको ठंडा कफ कराए केमिति करवा सीधा शोवा तापरे गोड़ को धरवा एमती श्वास लंबा नवा उठा एमती कि समय होल्ड करवा श्वास छाड़ी तलू 3 4 5 6 7 8 9 10 यही भाव में 10 थर 10 ରୁ 12 थर पर्यंत करंतु।